आज की वीडियो में बात होगी हॉलिस्टिक एग्रीकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम में दिए गए पोल्ट्री फार्म्स के बारे में। तो इस फार्म में आपको लाने हैं 500 बर्ड्स और आपको बनाना है 500 स्क्वायर फीट का एक शेड जिसमें आप इनको रियर कर पाएंगे। तो आपको जो असिस्टेंस मिलेगी सरकार की तरफ से वन टाइम सब्सिडी में वो होगी 1.5 लैक्स। तो छोटा सा इन्वेस्टमेंट है आपका। तो इसमें आपने क्या करना है, नज़दीकी वेटनरी सेंटर पे आपको राब्ता कायम करना है, वहाँ से आपको पूरी असिस्टेंस मिल जाएगी। तो ये स्कीम पूरे जम्मू एंड कश्मीर में अभी कंटिन्यू है।